देख सकते हैं दोस्तों, आज हम एक एसी रिपेयर करने के लिए गए थे, तो उसका कंडेंसर फट गया था, पूरा आग लग गया था। उसका सब तार और सब देख सकते हैं टूटा हुआ है, उसको रिपेयर करेंगे। हम कंडेंसर नया लगाए हैं, देखिए किस तरह से पूरा जल गया है। पूरा तार पूरा वायरिंग किए हैं, देखिए कैसा जला हुआ है, पूरा फट के निकल गया है। ये आवाज़ तो बहुत किया था, आग लग गया था पूरा। उसको किसी तरह लोग आग को बुझाए हैं। देख सकते हैं, इसको चला के भी देखें, चालू हो गया।